भारत के प्रधानमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के लिए कोर्ट ने ऑर्डर किया है। भारत के गृह मंत्री के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के लिए कोर्ट ने आदेश दिया है। देश में जो कभी नहीं हुआ वो अब हो रहा है नरेंद्र मोदी के दौर में, जब सारी संस्थाओं पर अंकुश लगाया जा रहा है। ऐसे दौर में एक जज ने नरेंद्र मोदी के खिलाफ, अमित शाह के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के ऑर्डर दे दिए हैं। ये बेहद बड़ी खबर और बड़ी बात है कि कोर्ट ने प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के ऑर्डर दे दिए हैं। जहां 10 सालों से मीडिया पर, सारी संस्थाओं पर, न्यायपालिका पर बीजेपी के दबाव में काम करने के आरोप लगते रहते हैं, उसी समय में किसी जज ने बहुत बड़ी हिम्मत दिखाई है कि उन्होंने सारे दबावों को तोड़कर, निष्पक्ष होकर, निडर होकर यह फैसला दे दिया है। लेकिन इतने बड़े फैसले पर, इतनी बड़ी खबर पर सत्ताधारी मीडिया खामोश है। इनके चैनलों पर एक डिबेट नहीं हो रही है, कोई शोर शराबा नहीं हो रहा है। ये लोग बिल्कुल खामोश बैठे हैं क्योंकि इनके मालिकों के खिलाफ कोर्ट ने इतना बड़ा फैसला दे दिया है। जो 10 सालों में नहीं हुआ वो एक जज ने कर दिखाया। और इस बात का खुलासा खुद आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने किया है। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया वालों से बात करते हुए, उन्हें लताड़ते हुए इतनी बड़ी खबर का खुलासा किया है जो ब्रेकिंग न्यूज होनी चाहिए, जो हर एक चैनल पर होनी चाहिए। लेकिन इस खबर को गायब कर दिया गया है क्योंकि लोगों के हितों से ज्यादा मालिक को बचाना गोदी मीडिया का काम हो गया है। दरअसल हाल ही में राउंड एवेन्यू कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के निर्देश दिए हैं। उनके खिलाफ सार्वजनिक धन का दुरुपयोग करने के मामले में एफआईआर दर्ज करने को कहा गया है। यह पूरा मामला